सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले पोको M7 Pro 5G के फ़ोन में ऑयलूम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, जैसे ऑयलूम कम आ रहा है, आवाज़ को वहाँ पे आप बढ़ाना चाहते हो, कम करना चाहते हो, कोई भी प्रॉब्लम हो सोल्व करके इस वीडियो में लाइक करके बताएंगे। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगेगी तो लाइक कीजिएगा गाइस। सबसे पहले सेटिंग पे आते हैं। सेटिंग को ओपन करना तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। आपको थोड़ा ऊपर सर्च का आइकन देखने मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। यहाँ पे जैसे सर्च करते हो MONO मोनो, यहाँ पे लिख तो फर्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है मोनो का ऑप्शन, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने फर्स्ट वाला ऑप्शन मोनो है, ये ऑप्शन बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। ऑन करने के बाद नीचे वॉल्यूम का ऑप्शन है, अगर यहाँ पे कम है तो यहाँ से बढ़ा सकते हो। 100% यहाँ से कम होगा तो बढ़ा सकते हो, प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना गाइस। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब